कि जो मेरी प्रॉब्लम्स है वो तो पूरी शहर वाली हो चुकी है, बट मेरे पास ना पैसा अभी भी गांव वाला है। तो मेरे को सॉल्यूशन समझ नहीं आ रहा है। लाइक मैंने नोटिस किया, जब शहर में लोग डिप्रेस होते हैं ना, यूरोप चले जाते हैं, है ना, पहाड़ों पे चले जाते हैं, बीच पे चले जाते हैं डिप्रेशन क्योर करने के लिए। मेरा भी बड़ा मन, क्योंकि डिप्रेस तो मैं भी नहीं, पर मैं जा ही नहीं पा रहा हूँ। रेंट ही इतना दे रहा हूँ मैं बड़े शहर में रहने का, 15,000 रुपए देता हूँ मैं रसोई में रहने के। 2 लोगों के साथ शेयर करता हूँ रसोई में। वो एक गैस के ऊपर सोता है, गैस के नीचे सोता है, मैं वॉशिंग मशीन में रहता हूँ। ऐसे नहाने के बाद उसी में ही दबा के 2 मिनट का बटन सुखा लेता हूँ अपने आप को घूम घूम के। 2 मिनट बाद मैं टेक ऑफ कर जाता हूँ शक्तिमान की तरह, उसमें से एकदम से निकलता हूँ, फक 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 फक। मैं ना इसे शहर के लोग, ऐसे अपर मिडिल क्लास।